इन बिल्लियों को अपने मालिक की चप्पलें बेहद पसंद थी, इसलिए उसने क्यूट बिल्लियों के लिए एक खास सरप्राइज तैयार करने का फैसला किया। सबसे पहले उसने एक छोटी सी टनल बनाई जिसके आखिर में ब्रश लगाया गया ताकि गुजरते वक्त बिल्लियों का फर उसमें फंस जाए। जब बिल्लियां उस टनल से निकलीं तो काफी सारा फर इकट्ठा हो गया, लेकिन उसे लगा कि अभी और फर की जरूरत पड़ेगी। तभी उसकी नजर वैक्यूम मशीन पर गई जो रोज घर में बिखरे बिल्ली के फर को साफ करती थी। वहां से भी उसे अच्छी मात्रा में फर मिल गया। सारे फर को जमा करके उसने अपना सीक्रेट गिफ्ट पूरा किया और अंत में उस पर एक छोटा सा प्यारा चेहरा चिपका दिया। अब बिल्लियों के पास भी अपनी क्यूट सी चप्पलें थीं।